नबी पाक अलैहिस्सलाम उम्मी हैं। सरकार ने दुनिया के किसी उस्ताद से नहीं पढ़ा, लेकिन ये दलील है ना मेरे नबी के सच्चा रसूल होने की कि हुजूर ने इल्म व हिकमत के वो मोती अता फरमाए हैं कि दुनिया हैरान रह गई। युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, अल्लाह फरमाता है ये तुम्हें किताब भी सिखाएंगे और दानाई भी सिखाएंगे। जो फलसफियों से खुल न सका और नुक्तावरों से हल ना हुआ, वो राज एक तैबा वाले ने बतला दिया चंद इशारों में।